हेलो, नमस्कार दोस्तों। आप सभी लोग कैसे हैं? देखिए, कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर, बिना टाइपिंग का नौकरी नहीं मिल सकता क्या? तो देखिए, टाइपिंग के बिना रेलवे में नौकरी मिल सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने देखा कि जो भी पोस्ट आए हुए हैं उसमें सभी में टाइपिंग नहीं मांगा है। लेकिन इसमें कौन सा बहुत बड़ा इशू है? टाइपिंग सीखना आसान है ना। आप उसको बाद में भी सीख सकते हैं। प्री पहले निकालिए, प्री के बाद में आराम से सीख लेंगे। हाँ, फॉर्म भरते वक्त टाइपिंग टिक कर दीजिएगा, इतना जरूर कीजिएगा, ऐसा ना कीजिएगा कि छोड़ दें। आ रहा हो नहीं आ रहा हो कोई बात नहीं। अभी से भी आप थोड़ा बहुत प्रयास करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा थोड़ा सीखते रहिए उसको। लेकिन वो बाद में भी सीख सकते हैं, तो मैं तो कहूँगा बाद में ही सीखें, कोई इशू नहीं है। अब देखिए, उसमें चाहे वो ग्रेजुएट लेवल का पोस्ट हो चाहे अंडर ग्रेजुएट लेवल का पोस्ट हो, दो दो टाइप का पद है टाइपिंग जिसमें मांगा है। और टाइपिंग सीखने से फायदा क्या है? उसका मेरिट थोड़ा कम जाता है। आप समझिए इस बात को। मेरिट उसका थोड़ा कम जाता है, क्यों? क्योंकि वहाँ भीड़ थोड़ी कम रहती है, छट जाती है भीड़। ज्यादातर लोग नहीं सीखे रहते हैं या नहीं इंटरेस्ट दिखाते हैं सीखने में। मैं तो कहूँगा अभी से ही आप सीख लीजिए, क्योंकि उसमें कोई इशू नहीं है। हाँ, एक प्रश्न और था लोगों का कि सर, हिंदी और इंग्लिश दोनों सीखना पड़ेगा? नहीं, दोनों नहीं सीखना आपको। हिंदी और इंग्लिश में से कोई एक सीख लीजिए, है ना, वो भी अच्छे से सीख लीजिए। इंग्लिश में देखिए 30 वर्ड पर मिनट मांगा है, और हिंदी में वही चीज 25 वर्ड पर मिनट रहता है। ठीक है, तो दोनों में से आप कोई सीख लीजिए, दोनों नहीं इसमें मांगा है एक साथ। कि नहीं, आप हिंदी भी सीखिए इंग्लिश भी सीखिए, दोनों सीख के आइए तभी होगा, ऐसा नहीं है। ठीक है। बाकी नोटिफिकेशन भी पढ़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग तो बता ही रहे हैं जहाँ तक संभव है। तो ठीक है, तैयारी करते रहिए। बहुत सारे लोगों ने फॉर्म डाल दिया होगा। अब तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आप रिटर्न जो होगा, CBT 1 हो या CBT 2 हो। CBT 1 तो क्वालिफाइंग है, आप सभी लोग जान ही रहे होंगे। 1/3 नेगेटिव मार्किंग है। तो आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस में से आप 75-80 तक ले आएंगे तो आराम से हो जाना चाहिए। देखिए, कंपटीशन ज़्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन मैं इतना कह रहा हूँ कि हाँ, इतना तक रहेगा तो काम बन सकता है। बाकी मेन तो आपका CBT 2 है। CBT 2 बहुत जरूरी है, उसकी तैयारी बहुत ढंग से करनी होगी होगी आपको। सिलेबस सेम रहता है CBT 1 CBT 2 का, तो उसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। आप अभी से उसका तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो लोग पहले से एग्जाम वगैरह दिए हैं, वो मैं जान रहा हूँ मेनली CBT 2 पे ही उनका फोकस होगा। उन्हें पता है कि हमारा भला वहीं से होने वाला है। ठीक है, तो वो लग गए होंगे CBT 2 के लिए ही। तो कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे बच्चे भी नए होंगे जो पहली बार एग्जाम देने जा रहे होंगे, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रीवियस ईयर पेपर से, मैं बार बार बोलता रहता हूँ कि वहीं से स्टार्टिंग कीजिए। कई बार लोग सोचते होंगे कि ये बार बार जब भी वीडियो बनाते हैं तो प्रीवियस ईयर पेपर की जरूर बात करते हैं। और कई लोग मुझे कह भी चुके हैं कि हमेशा आप प्रीवियस ईयर पेपर करते रहते हैं। देखिए, प्रीवियस ईयर पेपर मैं बार बार इसलिए कहता हूँ क्योंकि उसके पीछे रीजन है। यदि आप उसको अच्छे से कवर कर लेते हैं तो यकीन मानिए बहुत अच्छा रिस्पांस रहेगा। आप यूं समझिए कि आपको एक रास्ता मिल जाता है, भटकाव होने का चांस बहुत कम रहता है। अदरवाइज पढ़ने को तो बहुत कुछ है कि नहीं? तो मैं इसलिए प्रीवियस ईयर पेपर की बात बार बार करता रहता हूँ। ठीक है, तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।